गाइस, वेलकम टू वाईजी व्लॉग्स। गाइस, हम आज घर से बाहर आए हैं। रैंडमली आज हम घर से बाहर आए हैं और हवा बड़ी अच्छी चल रही है। हम जैसे बाहर आए हैं ये हमारे घर के पीछे वाला पार्किंग एरिया है जहाँ पे हम लोग क्रिकेट रेस लगाने आते हैं और साइकिलिंग भी कभी कभार करने आते हैं। दुबई की सबसे मज़े की बात ये है कि हम लोग चाहे यहाँ पे रात के 1 o'clock पे भी आए ना तो कोई सिक्योरिटी रीजन नहीं है। हम लोग आराम से फिरेंगे। आप लोगों को और ये सब 2-3 और लोग नजर आएंगे रोड पे, वो भी हमारी तरह रैंडमली बाइक फिर रहे होते हैं। बहुत मज़ा आ रहा है इस ठंडी ठंडी हवा में बैठ के। और गाइस, अगर आप लोगों को हमारी और वीडियोस चाहिए तो आप वाईजी व्लॉग्स चैनल पे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब का बटन क्लिक करें। Yes, For also more videos. for more videos. Bye bye.